हेलो फ्रेंड, चलिए आज चलते हैं किचन की तरफ और आपको भी अपने साथ लेके चलते हैं अपने किचन में। और चलिए बनाना शुरू करते हैं आज अपना ब्रेकफास्ट कि आज हमने अपने ब्रेकफास्ट में क्या बनाया है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा जो हमारा ब्रेकफास्ट है वो बन के तैयार हुआ था। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरह से बनाना है। तो चलिए आप भी हमारे साथ चलिए और चलते हैं अपने किचन में और बनाना स्टार्ट करते हैं आज का ब्रेकफास्ट। तो ब्रेकफास्ट में जो है तो सबसे पहले हमने लिया है मटर, क्योंकि ये मटर की घुंगरी है इसलिए इसमें ली है मटर और साथ में आलू और गोभी लिए हैं। आलू और गोभी को थोड़े छोटे साइज़ में कट किया और इसके साथ में जो हमने और लिया है तो वो लहसुन, हरी मिर्च और अदरक। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा और इधर मस्टर्ड ऑयल जो है तो गरम कर लिया था। इसके बाद सबसे पहले उसमें डाली थी हींग और साथ में उसमें डाल दिया है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इसको जो है तो गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। और इसके बाद जो भी हमने गोभी, आलू और मटर लिया है तो उसको इसमें डाल के फ्राई करना है। कम से कम 5 से 6 मिनट तक फ्लेम पे इसको हम फ्राई करेंगे। और अभी इसको ढकना नहीं है और बस इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। इधर पर जब ये 5-6 मिनट तक हमने इसको फ्राई कर लिया था, अब इसके बाद जो है तो इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक डालने के पहले इसको फ्राई कर लीजिए जिसमें कि आलू जो है तो वो टूटते नहीं हैं और गोभी भी टूटती नहीं है, उसमें मिक्स नहीं होती है। और बस इसके बाद जब अच्छे से फ्राई हो गए थे ये तो फिर इसमें हमने नमक डाल दिया था। और इधर पर नमक डालने के साथ ही हमने इसको थोड़ी देर को और फ्राई किया था, 2 से 3 मिनट तक के लिए फ्राई करके अब इसको ढक के रख दिया था जिससे कि आलू और गोभी जो है वो पक जाए। चलिए अब बनाते हैं इसकी चटनी कि इसमें डलने वाली चटनी को किस तरह से बनाना है। तो इसमें सिर्फ लिया है हमने फ्रेश हरी धनिया और हरी मिर्च और साथ में इसके लिया है नमक। इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। इस तरह से जो है तो हमने अपनी ग्रीन चटनी बना के तैयार कर ली थी। चलिए देखते हैं जब तक कि मटर, गोभी और आलू क्या हाल है तो उसको देख लेते हैं। तो देखिए इधर पर बहुत अच्छे से भुन चुके हैं आलू, मटर और गोभी। और बस अब इसमें जो है जो हमने हरी चटनी बनाई है तो उसको डाल देंगे इस तरह से और इसको बहुत हल्के हाथ से चलाना है जिसमें कि आलू गोभी जो है तो वो टूट के उसमें मिक्स ना हो। तो बस इस तरह से इसको बिल्कुल लास्ट में डालना है। जब हम घुंगरी को उतारने लगेंगे उस टाइम पे उसको डाल के और 2-3 बार उसको चला के और उतार लेना है। तो देखिए इधर पर हमारा बहुत ही यमी सा ब्रेकफास्ट बन के तैयार है जो थोड़ा हैवी भी होता है और यदि हम लंच ना भी करें तो भी काम चल जाता है। तो चलिए बताइए ज़रूर कि आज का हमारा ब्रेकफास्ट आपको कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल बटन ज़रूर प्रेस करिएगा। थैंक यू। फिर मिलते हैं अगले वीडियो।